दर्शक बंधु एबे आंचलिक पाणीपाग केन्द्र सूचना मिली आगामी 12 घंटे घनीभूत हुई अवपातर रूप नेब लघुचाप। तेबे कौन आसी अपडेट आज भिडियो संपूर्ण जनइबी ता पूर्व भिडियोटी को शेष पर्यंत देखंतु एवं भिडियोटी गोटे लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब कर दियंतु एवं पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन करी रखंतु जहा द्वारा आपण मो चैनल प्रत्येक लेटेस्ट वीडियो सर्वप्रथमे देखि परिबे। बंगोपसागर घनीभूत हेबो लघुचाप। आगामी 12 घंटे यह घनीभूत हुई अवपातर रूप नेबा संभावना रही। एने पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दि जाइछि। गतकाली स्पष्ट चिन्हित लघुचाप क्षेत्र सामान्य उत्तर आड़क गति करुछि। यह आज पश्चिम केन्द्रीय पार्श्ववर्ती दक्षिण केन्द्रीय बंगोपसागर केन्द्रभूत रही। यह आहुरी अधिक घनीभूत होई 12 घंटा मध्य अवपातर परिणत होबार संभावना रही। यार प्रभाव में राज्यर विभिन्न स्थान में हालुका वर्षा जारी रही। आसंता काली जाए वर्षा होबार संभावना थिबा पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना दि जाइछि। दक्षिण ओडिशा समेत उपकूल ओडिशा रे वर्षा होबार संभावना रही।